हेलो फ्रेंड्स, तो गाइस आज मैं बात करने वाला रॉयल एनफील्ड की सुपर मीटियोर 650 के बारे में, जो कि ऑफिशियली यूएस के अंदर जो है वो लॉन्च हो गए हैं। एंड वहाँ पे ये हमें 7299 यूएसडी प्राइसिंग के साथ जो है वो देखने को मिलती है। एंड फ्रेंड्स मैं बात करने वाला हूँ कि फ्रेंड्स इसके अंदर हमें एक और लोड स्पेसिफिकेशन मॉडल भी जो है हमें देखने को मिलता है, जो कि हमें 699 यानी कि हमें 6099 यूएसडी डॉलर की प्राइसिंग के साथ जो है हमें देखने को मिलने वाला है। एंड फ्रेंड्स अब मैं बात करने वाला उसके फ्यूचर्स एंड स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो फ्रेंड्स रॉयल एनफील्ड की हमें सुपर मीटियोर देखने को मिलती है, जो कि हमें 3 वेरिएंट्स के अंदर, जिसके अंदर हमें एस्ट्रल, इंटरस्टेलर एंड सेलेस्टियल इन 3 वेरिएंट्स के साथ जो है हमें देखने को मिलती है। एंड फ्रेंड्स जो एस्ट्रल एंड जो इंटरस्टेलर वेरिएंट देखने को मिलता है, जो कि हमें सोलर राइडर्स के साथ, एंड इसके अंदर हमें टॉल विंडस्क्रीन जो कि हमें कोलेस्ट्रियल वेरिएंट जैसी जो है वो देखने को मिलेगी। एंड इसके अंदर में डिफरेंट कलर ऑप्शंस भी जो है हमें देखने को मिलेंगे, जिस तरह से हमें एस्ट्रल के अंदर में ग्रीन, ब्लैक एंड ब्लू, एंड इंटरस्टेलर वाला वेरिएंट है जिसके अंदर में ग्रे एंड ग्रीन, एंड जो कोलेस्ट्रियल वेरिएंट है उसके अंदर हमें 2 टोन कलर ऑप्शन, यानी कि हमें रेड के साथ हमें ब्लू एंड क्रीम, जो कि हमें सेकेंडरी पेंट जो है हमें देखने को मिलेगा। एंड फ्रेंड्स इसके अंदर हमें रॉयल एनफील्ड का हमें 648 सीसी का हमें पैरेलल टू लिक्विड इंजन देखने को मिलेगा, जो कि हमें इंटरसेप्टर 650 एंड कॉन्टिनेंटल जीटी 650 के अंदर भी जो है वो देखने को मिलता है। एंड साथ ही में हमें 46.2 bhp का पावर एंड 52 Nm का टॉर्क, जो कि हमें 6 स्पीड गियरबॉक्स के साथ, जिसके अंदर में स्लीपर एंड असिस्ट क्लच भी जो है हमें देखने को मिलेगा। एंड फीचर्स के बारे में बात करो तो फ्रेंड्स के अंदर में एलईडी हेडलैम्प, जो कि हमें एलईडी टर्न इंडिकेटर्स के साथ, एंड साथ ही में हमें ट्रिपल नेविगेशन सिस्टम, एंड इसके अंदर हमें शोवा के हमें अप्स एंड डाउन फ्रॉक्स भी जो है हमें देखने को मिलेंगे। तो फिलहाल तो इस बाइक के बारे में इतनी स्पेसिफिकेशन एंड जो फीचर्स है वही देखने को मिलते हैं। इन गाइस और मेकर्स के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन आती है तो जल्दी मेरे को न्यू वीडियो लेके आऊँगा। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। एंड फ्रेंड और मेकर्स के बारे में कुछ नई इन्फॉर्मेशन आती है तो जल्दी मेरे को न्यू वीडियो लेके आऊँगा। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें।